नई जनरेशन तो खामो खबतनाम है, असली क्रेज तो आजकल के बुड्ढे फैला रहे हैं। ये 14 है, मुझे 15 चाहिए। और जब तक 15 नहीं है आईफोन मिलेगा तब तक हम शादी नहीं करेंगे, समझ गए ना। एक बात बताओ ताऊ, चिट्ठियों के जमाने के आदमी होकर आईफोन मांगने में शर्म नहीं आ रही? तड़प ही ऐसी है ना। और पता नहीं इन महिलाओं की क्या मजबूरी थी जो सरकारी नौकरी के नाम पर पेंशन पर जी रहे इस बुड्ढे से शादी करवा दी। बकाया जो होता है ना, बाद की बात कुछ नहीं होती शादी में, समझ गए इसको। एक तो 75 की उम्र में तुम्हें लड़की मिल रही है और ऊपर से ये ड्रामे। अरे यहाँ से ना हम नहीं पढ़ेंगे। जितनी ताऊ की उम्र है ना उस हिसाब से इन्हें दहेज में आईफोन नहीं बल्कि 4 कंधे मिलने चाहिए, क्योंकि क्या पता कब ये आदमी रिश्तेदारों को टकला करवा दे। हम बोले कर कम